गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। जैसा कि आज आप देख रहे हैं हमारे पास एक ये डेड स्पीकर है। ये कभी चल जाता है, कभी बंद नहीं चलता है। ये कंडीशन है इसकी। कुछ ल्यूज वगैरह है इसके अंदर से कुछ सर्किट वगैरह हमारे हिसाब से, इसीलिए ये कभी चलता है कभी नहीं चलता है। तो आइए इसको हम रिपेयर करके दिखाते हैं आपको। बने रहिए हमारे साथ में। ये देखिए, इधर तो इसकी पावर केबल लगेगी, इसमें हम पावर अटैच कर देते हैं सबसे पहले, और इसको पावर प्लग में दे देते हैं। प्लग इन हो गया है ये। और अब इसमें RC to EP कनेक्टर लगता है। तो ये देखिए, लेफ़्ट और राइट ये आउटपुट का है, ये दोनों इनपुट के हैं इसके। तो रेड में लगा देंगे और वाइट में लगा देंगे। और इस केबल को हम हमारे जो ये लैपटॉप है इसमें, या आपके पास कोई फ़ोन हो उसमें लगा के और इसको टेस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, इसमें ग्रीन लाइट जल गई है, दिख रहा है इंडिकेटर। ये देखिए दोस्तों, ये हमने इसको कनेक्टिविटी दे दी है। इसको हिलाएंगे, अभी चल रहा था ये। अभी चला था ये, वापस बंद हो गया है। जैसे हमने इसको हिलाया बंद हो गया है। अब इसको हम ऑन करेंगे, पहले खोलेंगे इसको। अब इसको खोलने के लिए सबसे पहले तो हम इसका जो आगे वाला कवर है इसको खोलेंगे, ऐसे निकल जाएगा। और ये देखिए, ये चल गया। अभी आवाज़ आ रही है। बंद हो गया। इसमें कोई गड़बड़ है इसलिए नहीं चल रहा। अब इसको हम खोलेंगे, ये स्पीकर खोल लेंगे एक बार। ये देखिए, इसमें 1 2 3 4 पेज है, ये खोल लेंगे। वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको। देखिए, हमने खोल दिया इसको। इसको स्पीकर को हम निकालेंगे बाहर। इसके कनेक्शन देखेंगे, इसके कनेक्शन ठीक है। केबल वगैरह चेक करेंगे इसकी। ये इसकी किट है, इसमें इसके कनेक्टर्स निकाल के एक बार वापस टाइट करके लगाएंगे। ये देखिए, यहीं पे है गड़बड़ कोई ना कोई। देखिए, क्लियरिटी में दिक्कत है। अभी देखते हैं। इस सर्किट प्लेट को बाहर निकालेंगे हम। इसके लिए इसके पीछे की तरफ 2 पेज है, उसको हम एक बार स्पीकर को वापस रख देते हैं और इसको पेज से घुमाते हैं। इसमें देखिए 2 स्क्रू लगे हुए हैं, ये खोलेंगे हम। ये इधर भी 2 ढेबरी लगी हुई है इन दोनों पेचों की, ये देखिए, इनको भी हम खोल लेंगे। हमने दोनों खोल लिए हैं। फिर ये सर्किट प्लेट बाहर आ गई है हमारी। ये देखिए, ये पिन हिली हुई है बिल्कुल इसमें से, सर्किट में से। आपको दिखा दूँ, ये देखिए, दिख रहा है, हिल रहा है। ये
देखिए कैसे चलेगा ये। ठीक है, इसको सोल्डिंग करना पड़ेगा हमारे को। सोल्डिंग करने से पहले थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगा देंगे ताकि सोल्डिंग अच्छे से हो जाए। फिर से यही लेनी। पावर बंद कर ले इसके पहले ताकि और कोई शॉर्ट सर्किट वगैरह नहीं हो। देखिए सोल्डिंग हो गई है, बढ़िया ऐसी सोल्डिंग कर ले आप, ग्लूज ना छोड़े कि फिर दोबारा दिक्कत आए। अब इसका पावर ऑन करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, छोटा सा फॉल्ट था और कोई दिक्कत नहीं थी। हमारा स्पीकर बढ़िया फर्स्ट क्लास चालू है, कोई दिक्कत नहीं। ये काम शाम का। अब इसको पैक कर देते हैं। बस जैसे हमने खोला है वापस वैसे की वैसे पैक करना है। स्पीकर के पेच लगा दो और ये ऊपर का कवर लगा दो, बस हमारा स्पीकर रेडी है। ये काम शाम का, ये काम शाम का।